وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ہر قسم کی تعریف کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سازگار ہے جس نے اس ساری کائنات کو اور اس کے اندر موجود ساری چیزوں کو صرف اور صرف 6 دنوں میں پیدا کیا لاکھوں درود و سلام و اللہ کے تمام برگزیدہ بندوں پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی کوششوں سے اسلام ہم تک پہنچا اور آج ہم اسلام کے سائے تلے اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں محترم حضرات و خواتین اسلام خطبہ مضمونہ کے بعد آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت تلاوت کی گئی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے 3 باتوں کو کرنے کا حکم دیا ہے اور 3 باتوں سے اللہ تبارک و تعالی نے منع فرمایا ہے جن 3 باتوں سے منع فرمایا ہے ان میں ایک ظلم ہے ظلم یہ کیا ہے اس کی تعریف کیا ہے ظلم کسے کہتے ہیں تو اس کی تعریف میں کہا جاتا ہے کہ وَضَعَ الشَّيْءَ فِي غَيْرِ مَحَلِّهِ کہ کسی چیز کو اس کی جگہ سے ہٹا کر کے دوسری جگہ پہ رکھ دینا یہ ظلم کہلاتا ہے اگر دوسرے الفاظ میں ہم کہنا چاہے تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ حقدار کا حق مار کر کے دوسروں کو دے دینا جو اس کا حقدار نہیں ہے یہ ظلم کہلاتا ہے شریعت کے اندر ظلم ایک ناپسندیدہ عمل ہے اس کی ضد عدل ہے انصاف ہے جو ایک پسندیدہ عمل ہے ظلم اللہ تبارک و تعالیٰ کو بڑا ہی ناپسند ہے جبکہ عدل کرنا انصاف کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے اور انصاف کرنے والے کو عدل کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت پسند فرماتا ہے وہیں پر جو
शख्स जुल्म करता है, जो शख्स कमज़ोरों को सताता है, तकलीफ़ देता है, अल्लाह तबारक व तआला उस जालिम को और जुल्म को भी नापसंद फरमाता है। मोहतरम हज़रात, जुल्म एक ऐसी चीज़ है जिसकी मसम्मत खुद अल्लाह तबारक व तआला ने की है, और ये कितनी बुरी चीज़ है, कितना बुरा अमल है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी कबाहत, उसकी मजम्मत करते हुए उसकी कबाहत को बयान करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जुल्म को अपने ऊपर हराम करार दिया। जब अल्लाह तबारक व तआला किसी चीज़ की अजमत को बताना चाहता है, किसी चीज़ की मकाम मर्तबा को ऊँचा दिखाकर बताना चाहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी कसम खाता है। जैसे कहा गया वद्दुहा वल्फज्र, इस तरह से अल्लाह तबारक व तआला किसी चीज़ की अजमत को बताना चाहता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी कसम खा करके बताता है। तो हम यूँ कह सकते हैं कि अगर किसी चीज़ की मजम्मत करनी होती है या किसी चीज़ की कबाहत को बयान करनी होती है तो अल्लाह तबारक व तआला उस चीज़ को अपनी ज़ात के ऊपर हराम कर देता है। जैसा कि जुल्म के बारे में बताया कि ऐ मेरे बंदो इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी, कि ऐ मेरे बंदो याद रखो जुल्म को मैंने अपने ऊपर हराम कर रखा है। अल्लाह तबारक व तआला कह रहा है कि जुल्म को मैंने अपनी ज़ात के ऊपर अपने ऊपर हराम कर रखा है। वजअलतुहु बैनकुम मुहर्रमा, और सिर्फ मैंने अपने ऊपर ही हराम नहीं किया बल्कि इस जुल्म को मैंने तुम्हारे दरमियान भी हराम कर दिया। फला तुज़ालिमू अला अनफुसिकुम, लिहाजा आपस में एक दूसरे पर जुल्म ना करो, आपस में एक दूसरे को मत सताओ, आपस में एक दूसरे को नाहक कत्ल मत करो, किसी भी तरह से आपस में एक दूसरे पर जुल्म ना करो, क्योंकि जुल्म को मैंने अपनी जात के ऊपर हराम करते हुए तुम्हारे दरमियान भी उसको हराम कर दिया। ऐसा नहीं कि सिर्फ मैंने अपने ऊपर हराम कर दिया और तुम्हारे दरमियान उसको हलाल कर दिया, अब जो चाहो जिसको चाहो उसको सताओ, उसके ऊपर जुल्म करो, उसका हक मारो। नहीं, अगर हम देखेंगे तो दुनिया के अंदर जुल्म की एक शक्ल नहीं है, दुनिया के अंदर जुल्म की बहुत सारी शक्लें हैं। हर मैदान में हर इंसान अपने अपने तौर पर जुल्म करता हुआ नजर आता है। अगर दुनिया के अंदर हम नजर दौड़ाएंगे, दुनिया को अगर हम एक खुली निगाह से देखेंगे, एक इबरत की निगाह से देखेंगे, तो हम देखेंगे कि दुनिया के अंदर चारों तरफ जहाँ बहुत सारी बुराइयाँ हैं, जहाँ बहुत सारी खराबियाँ आपको नजर आएंगी, वहीं आपको ये जुल्म भी आपको चारों तरफ नजर आएगा। हर शख्स अपने अपने मैदान में अपने अपने तौर पर एक दूसरे पर जुल्म करता हुआ नजर आ रहा है। अगर कोई हाकिम है, बादशाह है, तो वो अपने तौर पर पूरे मुल्क के ऊपर, पूरे मुल्क के रियाया के ऊपर उसको सताता हुआ, उसके ऊपर जुल्म करता हुआ नजर आ रहा है। नॉर्मल इंसान है, वो अपने मातहतों पर जुल्म करता हुआ नजर आ रहा है। घरों के अंदर बाप बेटे पर जुल्म करता नजर आ रहा है। मुआशरे के अंदर भाई बहन के ऊपर और बहन भाई के ऊपर जुल्म करता हुआ नजर आ रहा है। हर फर्द अपने अपने मुस्तवा के एतबार से हर एक दूसरे पर जुल्म करता हुआ नजर आ रहा है। और ये जुल्म क्यों होता है? जुल्म सिर्फ और सिर्फ उनकी अपनी ख्वाहिश की तकमील के लिए, अपनी जो दिली ख्वाहिश होती है उसको पूरा करने के लिए, अपनी तमन्ना को मुकम्मल करने के लिए सिर्फ जुल्म होता है। कुर्सी पाने के लिए, ओहदा पाने के लिए, मनसब पाने के लिए, नाम कमाने के लिए, शोहरत पाने के लिए इंसान दूसरों पर जुल्म करता है और चाहता है कि मैं किसी तरह से दुनिया के अंदर नाम कमाऊं और दुनिया के अंदर मेरा नाम हो। याद रखना,
जुल्म की टहनी जो होती है वो कभी फूल फल फूलती नहीं है। जुल्म के बुनियाद पर अगर कोई इमारत तामीर की जाती है तो वो इमारत कभी भी पायदार नहीं होती, बल्कि वो इमारत कुछ ही दिनों में जमीन पर धड़ाम से गिर पड़ती है। जुल्म की बुनियाद पर लगाया हुआ दरख्त कभी फलदार नहीं होता, उसके अंदर कभी फल नहीं उठाता, वो दरख्त बढ़ता है लेकिन कुछ ही दिनों में वो दरख्त धड़ाम से जमीन के ऊपर गिर पड़ता है। इसीलिए जुल्म की बुनियाद पर हासिल किया हुआ मकाम और मर्तबा, जुल्म की बुनियाद पर हासिल किया हुआ नाम और शोहरत, ये कभी भी इंसान को काम नहीं आता, बल्कि ये नाम और शोहरत और ये मकाम और ओहदा कुछ ही दिनों में शिद्दत और रुसवाई के अंदर बदल जाता है। इसीलिए एक बात कभी भी याद रखिएगा कि आपको अगर ताकत और पावर मिली है तो आप ये मत समझ जाइएगा कि मेरे मातहत जो है अब उसके ऊपर मैं जिस तरह चाहूँ उस तरह से काम कर सकता हूँ, जिस तरह चाहूँ उसको मैं नचा सकता हूँ। नहीं, दुनिया के अंदर अगर आप जुल्म करके अगर आप चाहेंगे कि मैं तरक्की करूँगा और अगर मुआशरे के कमजोर तबके को अगर आप सताओगे, मुआशरे के लाचार और मजबूर इंसान और मजबूर रियाया को परेशान करोगे, तो याद रखो कि जिसके ऊपर आप जुल्म करते हो वो मजलूम होता है, और मजलूम उसकी आह अगर एक मर्तबा भी निकल जाए आपके लिए तो आपकी बनाई हुई इमारत और आपका कमाया हुआ नाम और शोहरत जिल्लत और रुसवाई के अंदर तब्दील हो जाएगी और आपकी वो इमारत जमीन के ऊपर आकर धड़ाम से गिरेगी। इसीलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु अन्हु को जब यमन भेज रहे थे ज़कात की वसूल के लिए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु अन्हु को नसीहत करते हुए बहुत सारी बातों की नसीहत किए थे। उनमें से खास तौर पर एक नसीहत हजरत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाहु अन्हु को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये की थी कि ऐ मुआज़, तुम यमन जा रहे हो, वहाँ तुम ज़कात की वसूली के लिए जा रहे हो, लिहाजा देखना कि वहाँ तुम जिनसे ज़कात वसूल करोगे उनके माल से अपनी मनमानी तौर पर वसूल मत करना, और उनके अच्छे मालों को ज़कात के तौर पर हासिल मत करना, और उनके खराब माल को उनके पास छोड़ करके मत आना। यानी ज़कात वसूल करते हुए किसी भी शक्ल में वहाँ के लोगों पर जुल्म ना करना, और याद रखना जुल्म करने से बचना, मजलूम की बददुआ से बचना। क्यों? इत्तकु दावतल मजलूम फइन्नहु लैस बैनहा व बैनहु हिजाब, क्योंकि मजलूम की बददुआ और अल्लाह तबारक व तआला के दरमियान कोई हिजाब नहीं होता, कोई पर्दा नहीं होता। एक आदमी जिसके ऊपर आप जुल्म कर रहे हैं वो मजबूर है, वो कमजोर है, वो लाचार है, मुआशरे का सबसे कमजोर इंसान है, और आप उनको कमजोर समझ करके उनको कुचल रहे हैं, उनके ऊपर जुल्म कर रहे हैं, और वो आपका असर रसूख देख करके, आपका रोग दबदबा देख करके वो आपको कुछ नहीं कह पा रहा है। लेकिन ये मत समझ लेना कि वो आपको कुछ नहीं कर पाएगा। अल्लाह तबारक व तआला ने उनके पास एक ऐसी हथियार दे रखी है, उनके पास एक ऐसा असलहा है कि अगर वो आदमी उस असलहा को इस्तेमाल कर ले, उस हथियार को अगर वो आपके खिलाफ यूज कर दे, तो याद रखे आपकी जिंदगी पूरी तरह बर्बाद हो जाएगी, और जिसके ऊपर आपने जुल्म किया था उसी के सामने आपको जिंदगी और रुसवाई देखना पड़ेगा। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया इत्तहु दावतल मजलूम फइन्नहु लैस बैनहा व बैनल्लाहि हिजाब, कि मजलूम की बददुआ से बचना, क्योंकि अल्लाह और उसके बददुआ के दरमियान कोई हिजाब कोई पर्दा नहीं होगा, और ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। बहुत सारे लोग ये सोचेंगे कि क्या कह देते हैं तो क्या हो जाता है वैसा, क्या कह देते तो हो जाता है वैसा। हाँ, होता है, होता है, क्योंकि ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। अल्लाह तबारक व तआला ने बंदों से वादा किया है, और जब मजलूम अपनी जबान से एक आह निकालता है, उसकी जबान से एक कलिमा निकलती है,
वो कलीमा जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरवाजे को खटखटाती है, उसकी बद्दुआ जब अल्लाह के दरवाजे को दस्तक देती है, तो अल्लाह तबारक व तआला अपने उस मजलूम बंदे से कहता है लअनसुरन्नकि वलौ बअदही, कि ऐ मेरे मजलूम बंदे तुम डरो मत, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं, ये तुम्हारे ऊपर जो जुल्म कर रहा है ये कुछ ही देर के लिए रहेगा, मैं उनको मोहलत दे रहा हूँ, मैं उसको ढील दे रहा हूँ ताकि वो सुधर जाए, अगर ये नहीं सुधरेगा तो मैं इनको गिरफ्त में लूंगा, और जब मैं इनको अपनी गिरफ्त में लूंगा तो फिर इनको कोई बचाने वाला नहीं होगा, और ये तेरे सामने जिल्लत और रुसवा होकर के रहेगा, और उसकी जिल्लत और रुसवाई का नजारा तू अपनी आंखों से देखेगा। ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है, ये मेरा और आपका कलाम नहीं, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीसे कुदसी के अंदर फरमाया है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे की मदद जिनके ऊपर जुल्म किया जाता है एक न एक दिन उसकी मदद जरूर अल्लाह करता है, और उन्हीं के सामने अल्लाह तबारक व तआला जालिम को जलील करता है, रुसवा करता है। और एक बात, जुल्म चाहे मुसलमान हो चाहे किसी काफिर पे हो, जुल्म जुल्म होता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ मुसलमान के ऊपर मुसलमान को सताया जाए तो वही जुल्म है और काफिर के ऊपर जुल्म किया जाए तो वो जुल्म नहीं है, नहीं, जुल्म किसी के ऊपर हो चाहे वो काफिर हो, ईसाई हो, चाहे किसी भी मजहब का मानने वाला हो, शरीयत ने इसका इसके अंदर कैद मजहब की कैद नहीं रखी, कहा कि जुल्म किसी के ऊपर हो चाहे वो एक यहूदी हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो काफिर हो, अगर उसके ऊपर जुल्म होता है, उसको नाहक सताया जाता है तो वो जुल्म है, और अगर एक काफिर भी अपनी जबान से किसी के लिए बद्दुआ निकाल दे तो उसकी बद्दुआ भी जाकर के अल्लाह तबारक व तआला कबूल करता है, और जालिम को उसकी सजा अल्लाह तबारक व तआला देता है। इसी तरह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुल्म गुनाह बहुत सारे हैं, गुनाह बहुत सारे हैं, लेकिन दो गुनाह ऐसे हैं कि अगर इंसान उसका इर्तिकाब करता है तो अल्लाह तबारक व तआला आखरत से पहले इसी दुनिया के अंदर उस गुनाह की सजा उसे दे देता है। आखरत के अंदर तो उसकी सजा है ही, लेकिन आखरत से पहले इसी दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला सजा दे देता है। कैसा? अल्लाह तबारक व तआला, वो कौन कौन से गुनाह हैं जिसकी सजा अल्लाह तबारक व तआला आखरत से पहले दुनिया के अंदर उस शख्स को या उस गुनाह का इर्तिकाब करने वाले फर्द को दुनिया के अंदर ही सजा देता है? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक है माँ बाप का नाफरमान इंसान, माँ बाप का नाफरमान इंसान जो अपने माँ बाप को अपनी जिंदगी के अंदर पाकर उसे सताता है, उसे तकलीफ देता है, अपने माँ बाप की नाफरमानी करता है, उन्हें रुलाता है। फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला माँ बाप के नाफरमान को इसी दुनिया के अंदर उन्हें जलील करता है, रुसवा करता है। और दूसरा गुनाह प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जुल्म है, कि जो इंसान जुल्म करता है और कमजोरों को सताता है, उन्हें कुचलता है, रगड़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उस जालिम को आखिरत से पहले इसी दुनिया के अंदर उसकी जुल्म की सजा उसे देता है, और पूरी पब्लिक के सामने और मजलूम के सामने उसे जलील करता है, रुसवा करता है। मोहतरम हजरात, अब कुछ लोग सोचेंगे कि मैं भी जुल्म करता हूँ या बहुत सारे लोग जुल्म करते हैं, कहाँ अल्लाह तबारक व तआला उन्हें सजा देता है, कहाँ अल्लाह तबारक व तआला उन्हें लोगों के सामने जलील करता है? याद रखो, अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के अंदर सजा तो देता है, लेकिन एक बात ये भी याद रखिएगा कि अगर अल्लाह तबारक व तआला किसी जालिम को ढील देता है, मोहलत देता है, तो उन्हें ये नहीं समझना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला उसके उस जुल्म से खुश है या अल्लाह तबारक व तआला उन्हें उसकी सजा नहीं देगा। ये समझना चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला उन्हें मोहलत दे रहा है, ढील दे रहा है, इस दुनिया के अंदर उसकी गिरफ्त नहीं कर रहा है, लेकिन एक वो दिन आने वाला है जिस दिन मीजान अदल कायम होगा और जहां हर एक को इंसाफ मिलेगा, यहां तक कि एक सिंह वाली बकरी ने अगर किसी
बेसिंग वाली बकरी के ऊपर जुल्म किया होगा, तो अल्लाह तबारक व तआला उस बेसिंग वाली बकरी को भी कल कयामत के दिन जहां मीजान अदल कायम होगा, अल्लाह तबारक व तआला उस बेसिंग वाली बकरी को सींग देगा और कहेगा कि तू जाकर के अपने उस बकरी से बदला ले ले। वहां कहां जाओगे, वहां तक किससे बच पाओगे? अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वला तहसबन अल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून, के ज़ालिमों को इस गफलत में नहीं रहना चाहिए जो कुछ वो जुल्म कर रहे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उससे गाफिल है, उसे छोड़ दे रहे हैं, उसकी सजा उसको नहीं देगा, अल्लाह उनको उसकी सजा देगा। इन्नमा युअख्खिरुहुम लियौमिन तशख़सु फ़ीहिल अबसार, अल्लाह तबारक व तआला उस दिन के लिए उन्हें ढील दे रहा है जिस दिन की आंखें फटी की फटी रह जाएगी। और मैदान महशर के अंदर जालिमों का जो जहन्नम के अंजाम हो, जहन्नम के अंदर अंजाम होगा कैसा मालूम होगा? जो जालिम हुक्मरान होंगे, जो जुल्म करने वाले शख्स होंगे, जो जुल्म करने वाले लोग होंगे, जब वो जहन्नम में जाएंगे तो जहन्नमियों की जो जसामत है, आज जो हमारे जिस्म का जो हमारे जिस्म की बॉडी जो है उसकी जो जसामत है, वो हर एक को उसके लेवल पर अल्लाह तबारक व तआला दिया हुआ है। लेकिन जहन्नम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नमियों की जसामत को बढ़ा देगा। कैसा, कितना बढ़ाएगा, इससे अंदाजा आप लगाइए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक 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 इंसान, एक जहन्नमी की दांत कितना बड़ा होगा? वहद पहाड़ के बराबर होगा। वहद पहाड़ जो भी देखे होंगे, या पहाड़, नॉर्मल पहाड़ को आप देख लीजिए कैसा होता है, कि कहते हैं कि एक जहन्नमी की दांत कितना बड़ा होगा? अल्लाह अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वह पहाड़ के बराबर होगा। और जरा सोचो कि एक 30 पर दो दांत, 32 दांतें वह के पहाड़ के बराबर हो, तो उसके लिए कितनी बड़ी जसामत चाहिए, कितनी जगह चाहिए। और क्यों अल्लाह तबारक व तआला जालिमों के जिस्म को इतना बड़ा बढ़ाएगा? क्योंकि जालिम इस दुनिया के अंदर अपनी एक पोजीशन हासिल करने के लिए, अपना एक नाम हासिल करने के लिए कितने लोगों का कत्ल आम करता है, कितने लोगों को वो सताता है, कितने लोगों को जमीन बोझ करता है, और कितनी पब्लिक और कितनी रियाया को क्या क्या नहीं करके सताता है। तो इतने लाखों लोगों की जो गुनाह उसके सर के ऊपर होगा, अल्लाह तबारक व तआला उसको कैसे सजा देगा? तो इतने लोगों की, इतने लाखों की सजा अल्लाह तबारक व तआला उनके इसी जिस्म को बढ़ा करके अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम के अंदर उसके जुल्म का बदला और जुल्म की सजा उसे देता रहेगा। आइए मैं आपको तारीख का कुछ वाक्य सुनाता हूँ, तारीख के कुछ वाक्य सुनाता हूँ। तारीख के अंदर भी आज का ही नहीं है कि आज हम देख रहे हैं कि बास हुक्मरान लोगों को बदजुल्म कर रहे हैं, पब्लिक को सता रहे हैं, रियाया को सता रहे हैं, ये कोई नया नहीं है। तारीख को अगर आप पढ़ेंगे तो तारीख के अंदर ऐसे बहुत सारे वाक़ियात मिलेंगे। लेकिन मोहतरम हजरात, यहाँ वाक्य सुनाने से पहले मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि हर चीज को इबरत की निगाह से सुनो। क्या? हर चीज को इबरत की निगाह से सुनो। जब इबरत की निगाह से सुनोगे, जब अमल करने की नीयत से सुनोगे, तो अल्लाह तबारक व तआला उस पर अमल करने की तौफीक देगा। सिर्फ नाम कमाने के लिए मस्जिद को आ जाना, नाम कमाने के लिए खुतबा सुनने के लिए आ जाना, नाम कमाने के लिए कुछ से कुछ कह देना, यही अगर रहा तो कुछ फायदा नहीं होगा। तारीख के अंदर ऐसे ऐसे वाकयात आपको मिलेंगे, अगर इबरत की निगाह से और अगर सुनने, नसीहत हासिल करने की नीयत से अगर आप उन वाक्य को पढ़ोगे और सुनोगे, तो कभी भी जिंदगी के अंदर किसी को ऊपर जुल्म नहीं करोगे। अगर जुल्म करोगे भी तो सोचोगे कि अगर मैं इसको सताऊंगा, जुल्म करूंगा, तो फिर इसका अंजाम मेरे लिए बहुत बुरा होगा। आइए कुछ वाक्य सुनाता हूँ। सबसे पहला वाक्य आपको मैं सुनाता हूँ, सहाबी रसूल हजरत ज़ुबैर इब्नुल अव्वाम रज़ी अल्लाहु अन्हु। हजरत ज़ुबैर इब्नुल अव्वाम रज़ी अल्लाहु अन्हु, ये कौन है? ये अशरे मुबशरीन में से हैं जिन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के अंदर ही जन्नत की बशारत सुना दिए थे, और जिन्हें कहा जाता है कि ये हवारी रसूल में से थे। हजरत ज़ुबैर इब्नुल अव्वाम रज़ी अल्लाहु अन्हु को एक शख्स कत्ल कर देता है। क्या करता है? उनको कत्ल कर देता है। लेकिन उनका अंजाम क्या होता है मालूम है? उनका अंजाम क्या होता है? उनका अंजाम, कत्ल तो कर दिया,
लेकिन उसके बाद उसकी ज़िंदगी के अंदर जो परेशानियां शुरू हुई, उनकी ज़िंदगी के अंदर जो घबराहट और जो खौफ का माहौल शुरू हुआ, कहा जाता है कि जब वो सोता था तो उन्हें डरावना ख्वाब नजर आ जाता था। अभी सोया नहीं है, आंख लगी नहीं है, एक ऐसा भयानक ख्वाब देखता था कि वो जाग जाता था। चलते फिरते उनके दिल, उनकी जिंदगी परेशानी से गुजर रही थी, जिंदगी के अंदर सुकून नहीं था। सो रहा है रात के अंदर तब भी सुकून नहीं, दिन के अंदर खा पी रहा है तब भी उसे सुकून नहीं। उनकी पूरी जिंदगी अजीरन हो गई है, उनकी पूरी जिंदगी परेशानियों से गुजर रही है। रात दिन उनकी जिंदगी के अंदर खौफ का माहौल है, दहशत का माहौल है। आखिरकार वो परेशान हो गया, जिंदगी से ही परेशान हो गया, जिंदगी से बेजार हो गया। और क्या किया, हजरत ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम रज़ी अल्लाहु अन्हु का एक बेटा मुसअब बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु के पास वो शख्स जाता है। देखिए कि जालिम को अल्लाह तबारक व तआला किस किस तरह से जलील करता है, रुसवा करता है। वो खुद उनके बेटे यानी ज़ुबैर ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु के बेटे मुसअब बिन ज़ुबैर के पास जाता है और कहता है कि देखो, मैं ही तुम्हारे बाप का कातिल हूँ, मैंने ही तुम्हारे बाप को कत्ल किया था, लिहाजा मुझसे बदला ले लो। क्या, मुझसे बदला ले लो। वो खुद आकर के इकरार कर लिया और कह रहा है कि मुझसे बदला ले लो। मुसअब बिन ज़ुबैर ने कहा कि अभी मैं तुमसे बदला नहीं लूंगा, मेरा एक बड़ा भाई है अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाहु अन्हु, मैं उनको पूछता हूँ वो क्या कहते हैं, उसके बाद ही तुमसे तुमको जवाब दूंगा। मुसअब बिन ज़ुबैर अपने भाई को फोन लगाता है, मतलब वो अपने भाई को खबर भेजता है, उस जमाने में तो फोन नहीं था, अपने भाई को खबर भेजता है कि देखो, हमारे बाप का कातिल खुद गुनाह का इकरार करके हमारे सामने आया है और कह रहा है कि मुझसे बदला ले लो। ज़ुबैर अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर कहते हैं कि नहीं, हम उससे बदला नहीं लेंगे, क्योंकि उस कातिल का उसकी जिंदगी मेरे बाप की जिंदगी के बराबर नहीं है, मेरे बाप की जिंदगी के बराबर नहीं है, मेरे बाप का खून उस कातिल के खून से बहुत ऊंचा है, लिहाजा हम इनसे बदला नहीं लेंगे, हम इनसे बदला कल आखिरत में लेंगे, मैदान महशर के अंदर लेंगे। कहा कि हम, फिर उनको कह दिया गया कि हम तुमको कुछ भी नहीं करेंगे, उनको ऐसे ही छोड़ दिया। अब उनकी जिंदगी परेशानी में गुजर रही है, आखिरकार वो खुद परेशान होकर के मजबूर होकर के एक बोसीदा इमारत, एक ऐसी इमारत, एक ऐसी बिल्डिंग थी जो गिरने के करीब थी, उस बिल्डिंग के अंदर वो जाता है और लोगों से कहता है कि इस बिल्डिंग को, इस इमारत को जरा धक्का दो। क्या, इसकी दीवार को जरा धक्का दो। लोग मिलकर के उस दीवार को धक्का देते हैं, वो इमारत गिरती है, उसकी दीवार गिर जाती है, छत गिरती है और उसी छत के तले दब करके वो मर जाता है। तो कितना बुरा अंजाम है कि जालिम किस कदर रुसवा हुआ कि छुप करके कहीं ज़ुबैर इब्न अल-अव्वाम को कत्ल कर दिया, लेकिन उसकी जिंदगी इस तरह बेचैनी में गुजरनी शुरू हो गई कि वो खुद आकर के गुनाह का इकरार किया और अल्लाह तबारक व तआला ने इस तरह उन्हें ज़लील और रुसवा किया और इस तरह की पूरी मौत उसको मरनी पड़ी। और इसके अलावा इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि अलैह का भी वाकया आप बारह सुने होंगे। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि अलैह जब मामून की हुकूमत थी, जब मामून की हुकूमत थी और मामून एक ऐसा बादशाह था जिसने बहुत सारे नेक लोगों को, बहुत सारे उलमा को, अल्लाह के बहुत सारे औलियाओं को उसने कत्ल कर दिया था, सिर्फ इसलिए कि लोग इस चीज़ को नहीं मान रहे थे कि कुरान क्या है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की मखलूक है। खल्क़े कुरान के मसले में उसने कईयों को कत्ल किया, लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह अकेला वो फर्द हैं जिन्होंने इसको इकरार नहीं किया। बहुत सारे लोग को बचने के लिए इकरार भी कर लिए, लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह इस बात को इकरार करने के लिए तैयार नहीं हुए और उन्होंने यही कहा कि कुरान अल्लाह की किताब है, अल्लाह की मखलूक नहीं, और इसी पर डटे रहे और बहुत सारे मामून की जुल्म और सितम को सहते रहे। उन्हें बहुत सताया गया, बहुत सारे कोड़े मारे गए,
इतना सताया गया और इस कदर कोड़े मारे गए कि खुद जल्लाद का कहना है कि इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह के पीठ के ऊपर जो कोड़ा मारा जाता था, अगर एक हाथी के पीठ के ऊपर भी वो कोड़ा मारा जाता तो वो हाथी भी चीख उठती, इतना कोड़ा मारा गया, लेकिन फिर भी वो नहीं डटे, नहीं माने। आखिरकार मामून जो तरसूस में था, एक दिन उनको जब बताया गया तो उसने कहा कि जाओ अहमद बिन हम्बल को मेरे पास बुला करके लाओ। अहमद बिन हम्बल, जब मामून की पुलिस अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह को लेने आई और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह को ले जा रहे थे मामून के पास, तरसूस में इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह को मालूम हो गया कि अब इनको जो ले जाया जा रहा है वो कहाँ, मामून के पास ले जा रहा है। और फैसले ये हो चुका था कि जैसे ही इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह आएंगे उनको कत्ल कर देंगे। लेकिन इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह जाने से पहले जब मालूम हुआ कि मामून के पास ले जाया जा रहा है, अपने घुटने के बल बैठ जाते हैं और अल्लाह तबारक आसमान की तरफ देखते हैं और अल्लाह तबारक तआला से दुआ करते हैं कि ऐ अल्लाह, अल्लाहुम्मा कर हादल फाजिर हिल्मुका, कि ऐ अल्लाह इस बदबख्त को और इस जालिम को तेरी बुर्दबारी ने धोखे में रखा है, ऐ अल्लाह इस जालिम ने तेरे बहुत सारे नेक बंदों को कत्ल किया, हत्ता तजर्रा अला औलियात, कि ऐ अल्लाह इस जालिम ने, इस जालिम बादशाह ने, मामून ने तेरे बहुत सारे नेक बंदों को कत्ल कर दिया है, ऐ अल्लाह तो इस बंदे से, इस जालिम से तू निमट ले। क्या होता है, जैसे ही इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाही अलैह घुटने के बल आसमान की तरफ देख करके अपनी जबान से ये दुआ निकालते हैं, कुछ ही दूर जाने पर ये खबर आती है कि मामून का इंतकाल हो चुका है, मामून मर चुका है। तो क्या हुआ, इतना जुल्म किया, लेकिन जब मजलूम की एक आहट अल्लाह के दरवाजे को दस्तक दी तो क्या हुआ, इस दुनिया से जलील होकर के, रुसवा होकर के वो इस दुनिया से चल बसा। कुरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा, कि ऐ ईमान वालों अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरो और जिंदगी के अंदर कभी भी कोई बात कहने के लिए कहा जाए तो सच्ची बात करना, दुरुस्त बात करना, हक बात करना, कभी कोई गवाही पूछी जाए तो सच्ची गवाही देना, झूठी गवाही मत देना, हक बात करना, जिस बात का इल्म है वही कहना, जिस बात का इल्म नहीं है वो बात कभी किसी के सामने ना करना, दुरुस्त बात करना। मुहतरम हजरात, कभी आपकी जबान से निकली हुई एक बात से किसी की जिंदगी बच सकती है, आपकी जबान से निकली हुई एक बात से किसी की इज्जत और आबरू बच सकती है, आपकी जबान से निकली हुई एक बात से किसी की जायदाद बच सकती है, आपकी जबान से निकली हुई किसी की एक बात किसी की जिंदगी को खत्म कर सकती है, किसी की जायदाद को बेदखल कर सकती है, और आपकी एक लफ्ज और एक गवाही की वजह से किसी की जिंदगी पूरी तरह से बर्बाद हो सकती है। अगर कभी आपसे ऐसा हो गया तो याद रखें इसका अंजाम भी बहुत बुरा होता है, इसका अंजाम भी बहुत बुरा है, और इसके भी बहुत सारे वाकयात आपको तारीख के अंदर मिलेंगे। दो वाक्य मैं आपको सुनाता हूं। सबसे पहले सहाबी रसूल साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु का वाक्य ले लें कि कभी भी आपको कोई चीज पूछा जाए, किसी चीज के अंदर गवाही देने के लिए कहा जाए तो हक गवाही दो, सच्ची गवाही दो। कुछ देर के लिए आपसे कोई नफरत करेगा, कुछ देर के लिए आपसे किसी को तकलीफ होगी हक बात के लिए, लेकिन उसका अंजाम अच्छा होगा, लेकिन झूठ बोलने पर हमेशा के लिए उसकी नजर में गिर जाओगे और अल्लाह तबारक व तआला जो सजा देगा उसका बहुत बुरा अंजाम होगा। सात दिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु, उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु उनको कूफे का गवर्नर बना करके भेजते हैं। इस वाक्य को गौर से सुनेगा, क्या कूफे का गवर्नर बना करके भेजते हैं। कुछ दिनों के बाद उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु पूछते हैं कूफे वालों से कि बताओ तुम्हारा जो नया गवर्नर आया है, तुम्हारा जो नया गवर्नर है उसका तुम्हारे साथ कैसा सुलूक है, वो कैसा मामला तुम्हारे साथ करता है, वो कैसे रहते हैं, उनकी ड्यूटी कैसा है। तो लोगों ने तो पहले कह दिया कि साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु अन्हु उनको नमाज तक पढ़ाने नहीं आता है। अल्लाह हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा कि साद ये क्या है,
हजरत सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु ने कहा कि अल्लाह के ऐ उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु, मैं इन लोगों को प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज पढ़ाने की तरह नमाज पढ़ाता हूँ। लोगों ने कहा कि माल गनीमत तकसीम करते हुए इंसाफ से काम नहीं लेते हैं। हजरत सात बिन अबी वक़ास ने कहा कि नहीं उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु, मैं इन लोगों के दरमियान इंसाफ से काम लेता हूँ। अलखर्ज इल्ज़ाम लगाया गया हजरत सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु पर। और सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु कौन है आपको मालूम है? ये एक ऐसा सहाबी है जो मुस्तजाब दावत थे कि जब कभी वो अल्लाह से जो कुछ मांगते थे फौरन अल्लाह तबारक व तआला उसको कबूल कर लेते थे। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी दुनिया के अंदर जन्नत की बशारत सुना करके गए थे, इसी दुनिया के अंदर जन्नत की बशारत दे दिए थे, लेकिन ऐसे सहाबी पर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि नमाज सही से नहीं पढ़ाते हैं, इंसाफ से काम नहीं लेते हैं। आखिरकार हजरत उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने एक कमेटी बनाई, क्या एक कमेटी फॉर्म की और कूफा भेजे और कहा कि जाओ कूफा की एक एक मस्जिद में जाकर के लोगों से हजरत सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु के बारे में पूछ करके आओ कि वो कैसे हैं, उनका सुलूक कैसा है, उनकी ड्यूटी कैसी है, रियाया के साथ उनका मामला कैसा है, जाके एक एक मस्जिद के अंदर पूछ करके आओ। वो कमेटी जाती है एक एक मस्जिद के अंदर, पूछते हैं, हर एक सही जवाब देते हैं कि सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु अच्छे हैं, उनका हमारे साथ मामला अच्छा है, वो अच्छे तरीके से अपनी ड्यूटी निभा रहे हैं, हमारे दरमियान इंसाफ से काम ले रहे हैं। लेकिन खुद उसी मस्जिद के अंदर, जिस मस्जिद के अंदर सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु इमामत करते थे, नमाज पढ़ाते थे लोगों को, जब उस मस्जिद के अंदर आए तो लोगों से पूछा गया तो उसमें से एक शख्स उठा, एक शख्स उठा और उसने तोहमत लगाई, इल्ज़ाम लगाया कि सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु इस तरह से करते हैं, हमारे दरमियान इंसाफ से काम नहीं लेते हैं। सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु को बड़ी तकलीफ हुई, क्यों? क्योंकि कि अगर किसी के ऊपर ऐसे इल्ज़ाम लगाया जाए जो उसने क्या नहीं है, जो उनकी ज़िंदगी के अंदर हुआ नहीं है, और जिस जुर्म का इर्तिकाब उसने क्या नहीं है, अगर ऐसा किया जाए तो किसको तकलीफ नहीं होगी? सात बिन अबी वक़ास उसी वक्त उसी मजलिस के अंदर अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं और उस शख्स के हक में तीन बददुआएं करते हैं। कितने? तीन बददुआएं करते हैं। सात बिन वक़ास कहते हैं, अल्लाहुम्मा लअदउअन्ना बिसलास, के ऐ अल्लाह मैं इस शख्स के हक में तीन बददुआएं करता हूँ। क्या क्या बददुआएं करते हैं? कहते हैं कि ऐ अल्लाह, अगर ये तेरा बंदा अपनी बात के अंदर झूठा है, फातिल उम्रा, इसकी उम्र को तू बढ़ा दे, इसकी उम्र को तू दराज कर दे, वातिल फकरा, और इसके फकर फाका को भी तू दराज कर दे, यानी इसे फकर फाका के अंदर, गुर्बत के अंदर मुब्तला कर दे। और ऐ अल्लाह वअर्ज लहू फितन, वअर्ज लहू मिन फितन, और ऐ अल्लाह इसे तू फितने के अंदर मुब्तला कर दे, आजमाइश के अंदर मुब्तला कर दे। सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु की ये तीन बददुआएं उस शख्स के हक में थी जिसने हजरत सात बिन अबी वक़ास पे उस मस्जिद के अंदर भरी मजलिस में इल्ज़ाम लगाया था। क्या अंजाम हुआ? अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी उम्र इतनी लंबी की, उनको फकर फाका में ऐसा मुब्तला किया और वो फितनों के अंदर ऐसा मुब्तला हुआ, उम्र इतनी लंबी कि कहा जाता है कि उसके आंख की ये भौं पूरी तरह लटक रहा था, आंख की भौं उसका लटक रहा था, फकर फाका में मुब्तला हो गया और फितने में इस तरह मुब्तला हुआ कि जब वो रोड पे चलता था तो वो दूसरों को छेड़ा करता था, यानी बुढ़ापे के अंदर जब वो रोड पे चल रहा था, एक पैर खबर के अंदर जा चुका है, रोड पे चल रहा है तो लड़कियों को छेड़ता है। लोगों ने पूछा कि अबू सादा ये काम क्यों तुम करते हो, तुम तो बूढ़े हो चुके हो। तो उस वक्त उसने कहा, असाबतनी दावतुसाद, कि ये जो आज मैं हरकत कर रहा हूँ और ये जो मैं इस कदर फितने में मुब्तला हूँ, मेरी उम्र भी इतनी लंबी हो चुकी है और मैं फकर फाका में जो मुब्तला हुआ हूँ, इसका नतीजा क्या है मालूम है? ये क्यों हो रहा है? ये हजरत सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु की बद्दुआ का नतीजा है, हजरत सात बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु की बद्दुआ का नतीजा है। तो ये होता है कि अगर झूठी गवाही किसी के बारे में दोगे और अगर उसको मालूम हुआ और अगर उसने अपनी ज़बान खोल दी तो फिर आपकी जिंदगी बेकार हो जाएगी, बर्बाद हो जाएगी। इसी तरह एक सऊदी का वाक्य भी सुन लीजिए।
सऊदी का एक वाक्य बड़ा ही इबरतनाक वाक्य है। मैंने कहा कि आपकी एक जबान से निकली हुई एक बात की वजह से किसी की जायदाद भी छीन सकती है, किसी की जिंदगी बर्बाद हो सकती है। सिर्फ एक वाक्य आप सुनिए कि सऊदी के अंदर एक अस्पताल है, फौजी अस्पताल, क्या फौजी अस्पताल उसका नाम है। उसके अंदर एक डॉक्टर है मुहसिन अल अहमद, मुहसिन एक अल अहमद डॉक्टर का नाम है। उसके पास एक पेशेंट आया जिसे दिल की बीमारी थी, हार्ट की बीमारी थी। डॉक्टर कहते हैं, मुहसिन अल अहमद कहते हैं कि हम लोग उस पेशेंट का इलाज करना शुरू किए, वो बेहोश था, हम उसका इलाज कर रहे हैं, अभी हार्ट की बीमारी से हम लोग फारिग नहीं हुए हैं, अभी वो उससे छुटकारा नहीं पाया है कि उसके किडनी फेल हो गए, क्या उसके दोनों किडनी फेल हो गए, अभी हम लोग किडनी से भी, किडनी के बीमारी से भी उसको छुटकारा नहीं दिला पाए थे कि उसके मैदे के अंदर एक बड़ा फौरा हो गया, फुंसी पैदा हो गया, एक बड़ा सा फुंसी पैदा हो गया। हम लोग परेशान हैं कि आखिर इनके साथ ये मामला क्यों हो रहा है। आया था एक बीमारी की इलाज के लिए और इनके साथ एक एक पीछे पीछे एक बीमारी बढ़ती जा रही है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो कुछ देर के बाद उसको खुद होश आया तो उसने अपने पॉकेट के अंदर से एक पर्ची निकाला जिस पर्ची के अंदर एक नंबर लिखा हुआ था। उसने कहा कि डॉक्टर साहब इस नंबर पे आप कॉल कीजिए और उस आदमी को मेरे पास बुलाइए। डॉक्टर साहब कॉल लगाते हैं और फोन पे बात करते हैं और पूछते हैं कि कौन, तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि देखो एक पेशेंट मेरे पास आया है, उसका नाम ये है और उसने तुम्हारा ये नंबर दिया है और वो आपको यहाँ बुला रहे हैं, क्या मात्रा है। तो उस फोन पे वो आदमी कहते हैं कि डॉक्टर साहब जो पेशेंट आपके पास आया है आज से 3 साल पहले इससे मेरी जायदाद के सिलसिले में गवाही पूछी गई थी, इसको गवाही के लिए बुलाया गया था, इसने मेरे खिलाफ झूठी गवाही दी जिसकी वजह से मेरी पूरी जायदाद मुझसे छीन करके दूसरों के पास चली गई। उसी दिन से मैं और मेरी बीवी हर दिन सजदे के अंदर इसके खिलाफ ये दुआ करते हैं कि परवरदिगारा तू इसकी इसी दुनिया के अंदर इस शख्स के एक एक अर्जू को नाकाम कर दे, क्या एक एक अर्जू को, इसके जिस्म के एक एक पार्ट को इसी दुनिया के अंदर अल्लाह को बर्बाद कर दे। और उसी बद्दुआ का नतीजा था उसके बाद जो उसके साथ हुआ होगा। तो कहना यह है कि जिंदगी के अंदर कभी भी नशे में आकर के, पावर में आकर के, लोगों को दिखाने के लिए, शोहरत पाने के लिए, मकाम हासिल करने के लिए किसी के ऊपर कभी जुल्म ना करना, क्योंकि जुल्म ये अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद नहीं। इस चीज़ को खुद अल्लाह तबारक व तआला ने अपने ऊपर हराम कर दिया है और अगर हराम करदा चीज़ को आप इख्तियार करोगे तो फिर अल्लाह तबारक व तआला कैसे बख्शेगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि बार इलाह हम तमाम को इस दुनिया के अंदर एक दूसरे के साथ मेल मोहब्बत के साथ रहने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को एक दूसरे के साथ इंसाफ करने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को जुल्म जैसी पूरी चीज़ से बचने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह तबारक व तआला इस दुनिया के अंदर जब तक हमको ज़िंदा रखे, ईमान के साथ ज़िंदा रखे, और जब इस दुनिया से उठाए तो अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को ईमान के साथ उठाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।